फैक्ट नंबर 1, अनाकोंडा सांप पानी के नीचे 10 मिनट तक अपनी सांस रोक सकता है। फैक्ट नंबर 2, ऑक्टोपस अपने आसपास के वातावरण के अनुसार अपने शरीर का रंग बदल सकता है। फैक्ट नंबर 3, भेड़िए अच्छे तैराक होते हैं। यह एक बार में लगभग 13 किलोमीटर तक की दूरी तक तैर सकते हैं। फैक्ट नंबर 4, बिल्लियां अपनी पूंछ ऊपर की ओर सीधी करके इंसानों से प्यार जताती और पूंछ हिलाकर चेतावनी देती है। फैक्ट नंबर 5, भेड़िया के बच्चे की आंखें जन्म के समय नीले रंग की होती है। उनकी बड़े होने के साथ लगभग 8 महीने के उम्र तक यह पीले रंग की हो जाती है।